सो यो व्हाट्स गिविंग आर्मी वेलकम बैक टू अनदर वीडियो गाइस। आज जो है हमारा आ चुका है एमुलेटर के लिए एक नया कीपैड भी आप समझ सकते हो। तो गाइस चलिए हम इसको जो है अनबॉक्स करते हैं, ठीक है। तो अभी ये जो है मेरे को पड़ा है अराउंड 1000 का, कुछ पड़ा है 1150 का। एंड बहुत ओपी है ये, बहुत ओपी बोलते हैं। बूम गाइस, इसके अंदर और कुछ है नहीं। चलिए इसको खोलते हैं। गाइस देखने से ही बहुत बढ़िया लग रहा है। मैं आपको फोटो नहीं दिखाऊंगा। गाइस ब्लू, गाइस पहले हम माउस पे थोड़ा सा नजर डालेंगे, फिर उसके बाद कीबोर्ड पे डालेंगे। गाइस ये है कीबोर्ड अपना। थोड़ा सा पहले माउस पे डाल लेते हैं नजर हम। बूम गाइस, माउस देखिए गाइस, माउस भाई अपने एमुलेटर गेमिंग के लिए भाई। यहाँ पे L1 L2 R1 R2 सब कुछ दिया। मतलब ये मेरे को चाहिए था यार, कीबोर्ड। Oh, guys, this is our keyboard. You. अरे गाइस अगर मैं इसको अटैच करूँ कहीं पे तो भाई ये बहुत ओपी लगेगा यार, बहुत ओपी। अगर मैं अभी आपको अगर अटैच करके दिखाऊंगा ना, तो एक सेकंड गाइस मैं अभी आपको अटैच करके दिखाता हूँ। तो गाइस ये जो है अभी हम अटैच कर देते हैं, जो अपना कीबोर्ड जो है हम अटैच कर देते हैं अपने आईपैड के साथ। ओ, ओ, मतलब भाई व्हाट इज दिस, व्हाट इज दिस बिहेवियर। अरे भाई गाइस गेमिंग के लिए सबसे बढ़िया है जो कि है एक्स मेट का। आप देख सकते हैं एक्स मेट का है ये। गाइस बहुत बढ़िया है ये, एंड खतरनाक एकदम। आवाज सुन के आपको पता चल जाएगा। ये देखिए ब्लू टाइपिंग सी, मतलब क्या ही खतरनाक सब कुछ। गाइस मैं आपको जो इसकी लाइटिंग वगैरह का आपको जो है बता देता हूँ क्या क्या करना होता है। गाइस यहाँ पे एक देख सकते हो, यहाँ पे होता है एक स्क्रॉल का ऑप्शन। स्क्रॉल के ऑप्शन को अगर आप दबाओ, मतलब स्क्रॉल के ऑप्शन को अगर आप दबाओ तो लाइट जगती है। वो इस वक्त शायद से नहीं जग रही, पता नहीं क्यों। ओ कनेक्टेड नहीं था अच्छे से। कनेक्ट हो जाता है तो यहाँ पे लाइट आ जाती है। अब स्क्रॉल को दबाएंगे, दिस इज इट।
तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कर, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को, घंटे का ऑप्शन का जरूर दबाना है। ठीक है गाइस, चलो बाय गाइस।